My dear students, again welcome back for one of the most important topics. Today we are going to discuss, that is construction and working of Ruby ledger. So now we come to the device section of ledger, this particular chapter. Ledger में हम ledgering device के ऊपर discuss करने जा रहे हैं. And this most simple and the simplest device is Ruby ledger. And the first and foremost device ever invented is Ruby ledger. So let us know about the construction and working of Ruby ledger. Ruby ledger की construction और working के बारे में हम discuss करने जा रहे हैं. So let us in introductions write what is a Ruby ledger. Ruby ledger is a 3-level ledger. ये 3 energy level involved है. पिछले क्लास में हमने ये पढ़ा भी है कि 3-level और 4-level ledger, what is the basic difference. Today we are using that 3-level ledger methodology in Ruby ledger. So this is a 3-energy-level ledger. First let us know about the construction. So construction in which, let us first draw the figure and then we'll be in a better position to understand it. So in the figure you have a glass tube which is surrounded by coiled xenon flash lamp. So this is a coiled xenon flash lamp which is surrounding the tube, and then it has an outlet and inlet. So this is the glass tube. And the xenon flash lamp. The starting point of the lamp is here and the end point of the lamp is here. It is connected with a power source. And this is the output where the laser beam is produced. Andar aapki ek active medium jisko kehte hain wo hai. So active medium is completely inside the Ruby ledger, and this is actually the device which is producing the laser beam. Laser beam yahi produce kar raha hai. So the laser beam is produced from this side. So this is laser beam which is produced. So these are the end faces. तो अभी इसको leveling कर लेते हैं कौन सा क्या चीज़ है. So this is a power source and you have a cooling outlet and inlet also. So this cooling, water is going inside and water is going outside. Hot water, cold water inside and hot water outside. This is the glass tube. And this is Ruby rod. Ruby rod inside. There are two types of mirror. One is fully reflecting. This is partially reflecting. So you have this diagram related to a Ruby ledger. So this is a Ruby ledger. So in a Ruby ledger, these are the components.
तो अभी कंपोनेंट्स के बारे में लिख लेते हैं. फर्स्ट, इट कंसिस्ट ऑफ थ्री मेन कंपोनेंट्स. फर्स्ट कंपोनेंट इज ए कनेक्टिव मीडियम. Which is a ruby rod crystal. This is the first component. Then the second component is a resonant cavity. The resonant cavity is two mirrors, एक fully reflecting, एक partially reflecting है. So it's made up of a fully reflecting plate on the left. And a partially reflecting plate at the right of ruby crystal. So this is the resonant cavity. Both the plates. Both the plates are optically plane. दोनों प्लेट ऑप्टिकली प्लेन है और पैरेलल भी हैं एंड पैरेलल टू ईच अदर. दोनों प्लेट एक दूसरे से पैरेलल हैं ताकि लाइट बीम बाहर ना जा पाए, रिफ्लेक्ट होके अंदर ही रहे. एंड द थर्ड कंपोनेंट इज एक्साइटिंग सिस्टम. बाहर से एनर्जी एक्साइटिंग सिस्टम से प्रोवाइड की जाती है. एंड व्हाट इज द एक्साइटिंग सिस्टम यूज्ड हियर? द एक्साइटिंग सिस्टम यूज्ड इज ए हेलिकल जेनन फ्लैश लैंप. तो इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ हमने एक हेलिकल फ्लैश लैंप यूज किया है ये, एंड दिस इज ए जेनन फ्लैश लैंप. जेनन फ्लैश लैंप, तो लाइट के हिसाब से इसमें एनर्जी को प्रोवाइड की जाती है. सो दिस इज ए जेनन फ्लैश लैंप विथ पावर सप्लाई. सो दीज आर द थ्री मेन डिवाइस. एक चौथा कंपोनेंट भी है, दिस इज कूलिंग सिस्टम. कूलिंग सिस्टम इज यूज्ड ओनली टू कूल इट सो दैट द सिस्टम मस्ट वर्क प्रॉपरली. सो वाटर सर्कुलेटिंग, जो वाटर को सर्कुलेट किया जाता है इसमें, सर्कुलेटिंग सिस्टम इन ग्लास ट्यूब surrounding it. So cooling system is necessary so that due to heat or heating effect the systems must not damage नहीं होना चाहिए. system को secured और protect करने के लिए cooling system use किया जाता है. And next we are going to know about the active medium ruby. What is ruby? Ruby rod or ruby crystal, what is it? So first let us know about the ruby crystal. Ruby, it is a mixture of Al2O3 and Cr2O3, chromium oxide and aluminium oxide.
in the proportion of 0.5% and 9.5%. So in one aluminium oxide, chromium is doped inside it. और उसकी वजह से क्या होता है, क्रोमियम आयंस रिप्लेस एल्युमिनियम आयंस एंड क्रोमियम इज पिंक इन कलर सो इट इज पिंक इन कलर. क्रोमियम की वजह से ये पिंकिश कलर प्रोड्यूस करता है. लेट अस गो फॉर वर्किंग. काम कैसे करता है रूबी लेजर, इसमें रूबी लेजर प्रोड्यूस कैसे होता है, सो वी आर गोइंग टू नो अबाउट इट. सो इन केस ऑफ रूबी लेजर, लेट अस ड्रॉ दी एनर्जी लेवल डायग्राम सो दैट इट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड. तो हमारे तीन एनर्जी लेवल जैसे मैंने बताया था, E1, E2, E3, और तीनों में नंबर ऑफ एटम्स N1, N2, N3. द ट्रांजिशंस आर पी पंप्ड ट्रांजिशन जिसमें 5500 एंगस्ट्रम की पंपिंग ट्रांजिशन होता है. उसके बाद सेकेंड प्रोसेस दैट इज रेडिएशन लेस ट्रांजिशन आर फास्ट रेडिएशन लेस ट्रांजिशन एंड द लास्ट प्रोसेस इज द लेजिंग ट्रांजिशन. सो दिस इज ए टू मल्टीप्लाइंग ट्रांजिशन वेयर 6943 एंगस्ट्रम इज प्रोड्यूस्ड इन द फॉर्म ऑफ ए स्लो लेजर ट्रांजिशन. इट मीन्स ये जो एब्जॉर्प्शन रेडिएशन है इससे एनर्जी इसमें सप्लाई की जाती है. सो देयर आर थ्री प्रोसेस पी आर एंड एल. सो लेट अस नो अबाउट द होल प्रोसेस. व्हाट इज रूबी लेजर वर्किंग फॉर्मूला और वर्किंग प्रोसेस. सो द थ्री एनर्जी लेवल्स आर E1, E2, E3 having number of atoms N1, N2, N3 respectively. The process is same. So what is that? Using xenon flash lamp, all the atoms or chromium ions are moved to E3 level from E1 level by absorption of radiation process. This is also called as pump transition. तो पहला प्रोसेस में फर्स्ट प्रोसेस यही है कि xenon flash lamp यूज करके क्रोमियम आयंस को E3 लेवल में पहुंचाया जाता है. द सेकेंड प्रोसेस इन द नेक्स्ट स्टेप यूजिंग ए फास्ट radiation less transition
all the chromium ions come to the metastable state E2 by A fast ट्रांजिशन जिसको हम स्पॉन्टेनियस एमिशन भी कहते हैं. तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, पॉपुलेशन इन्वर्जन इज अचीव्ड बिटवीन E2 एंड E1 एनर्जी लेवल्स. दोनों के बीच में पॉपुलेशन इन्वर्जन बनता है. और लास्ट स्टेप जो है वो इम्पोर्टेंट है, यूजिंग स्टिमुलेटेड एमिशन ऑफ रेडिएशन फ्रॉम E2 टू E1 लेवल लेजर बीम ऑफ वेवलेंथ. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ वेवलेंथ, यू नीड टू रिमेंबर 6943 एंगस्ट्रॉम इज एमिटेड. सो दिस इज द प्रोसेस फ्रॉम E2 टू E1 वेयर ड्यूरिंग दिस प्रोसेस दिस इज अ स्लो लेजर ट्रांजिशन प्रोसेस इन विच लेजर बीम इज प्रोड्यूस्ड एंड द वैल्यू ऑफ द वेवलेंथ ऑफ लाइट लेजर लाइट मोनोक्रोमेटिक लाइट विच हैज बीन प्रोड्यूस्ड इज 6943 एंगस्ट्रॉम. सो दिस इज द टोटल वर्किंग प्रोसेस. लेट अस कम टू द लास्ट पार्ट दैट इज ड्रॉबैक्स ऑफ लूबी लेजर. इसकी कुछ कमियाँ हैं, सो लेट अस इनुमरेट ऑल दोज ड्रॉबैक्स ऑफ रूबी लेजर. रूबी लेजर में क्या क्या कमियाँ हैं, सो वी आर गोइंग टू इनुमरेट ऑल दोज. And the first one of the drawbacks is it requires high pumping power. High pumping power, इसकी pumping power बहुत ज़्यादा, मतलब input cost बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसमें energy बहुत use होता है E1 से E3 लेवल को पहुंचाने के लिए. सेकेंड इज इट्स एफिशिएंसी इज लो, इनपुट आउटपुट में बहुत डिफरेंस हो जाता है, तो इसकी एफिशिएंसी कम होता है, वेरी लो, इनपुट के हिसाब से आउटपुट नहीं मिलता. थर्ड ड्रॉबैक्स है लेजर आउटपुट इज नॉट कंटिन्यूअस, इसमें कंटिन्यूस लेजर बीम नहीं प्रोड्यूस होता. तो बहुत जगह पे हमें जहाँ कंटिन्यूस लेजर बीम जहाँ ज़रूरत है उस जगह पे हम रूबी लेजर को यूज़ नहीं कर सकते. एंड द फोर्थ इज इट्स एफिशिएंसी इज अफेक्टेड बाय द डिफेक्ट्स इन क्रिस्टल्स. रूबी क्रिस्टल में डिफेक्ट्स होने की वजह से इसकी एफिशिएंसी में इम्पैक्ट होता है रूबी क्रिस्टल. तो इसका मतलब है कि चार ड्रॉबैक्स हमने रूबी लेजर की जो इम्पोर्टेंट ड्रॉबैक्स है वो हमने यहाँ लिस्ट में लिखा कि ये क्यों रूबी लेजर में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है. एंड द लास्ट वन इज इट्स यूजेस, क्या कहाँ यूज होता है रूबी लेजर. फर्स्ट यूज इज इट इज़ यूज इन लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट्स. लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट्स में हम रूबी लेजर को यूज करते हैं. सेकंड, इट इज यूज्ड इन सोल्डरिंग, आयरन सोल्डरिंग या हार्ड मेटल सोल्डरिंग एंड वेल्डिंग दोनों में लेजर यूज होता है रूबी लेजर खास करके, बिकॉज इट इज हाईली एनर्जेटिक. ट्रैफिक सिग्नल्स या ट्रैफिक पुलिस इसको यूज करते हैं. इट इज यूज्ड इन लाइट
डिटेक्शन एंड फ्रेंजिंग। तो आपने देखा होगा ट्रैफिक पुलिस स्पीड को मेजर करने के लिए गन यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड लेजर गन, एंड इट इज यूजिंग दिस प्रिंसिपल लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। फॉर दैट इट इज यूज्ड, एंड ऑल्सो इट इज यूज्ड इन आई ट्रीटमेंट। सो ऑल्सो इट इज यूज्ड इन आई ट्रीटमेंट, इट इज यूज्ड इन ट्रीटमेंट ऑफ डिटेस्ट रेटिना। तो आई ऑपरेशंस में रेटिना के डिटेचमेंट को भी जोड़ा जा सकता है बाय यूजिंग दिस रूबी लेजर। सो रूबी लेजर इज अ 3-level लेजर। वी डिस्कस्ड अबाउट द कंस्ट्रक्शन वर्किंग एंड ऑल्सो द ड्रॉबैक्स एंड यूजेस ऑफ रूबी लेजर। सो जनरली एग्जाम में ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। सो वी हैव डिस्कस्ड एवरीथिंग, सो यू नीड टू रिवाइज अगेन एंड अगेन टू नो अबाउट इट। सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस अबाउट हीलियम नियन लेजर। थैंक यू।